एक दिन मुन्ना पापा के साथ जंगल में घूमने निकल गया। जहाँ मुन्ना को एक गुफा दिखी तो मुन्ना भागकर गुफा के अंदर चला गया। पापा ने उसे अंदर जाने से मना किया, लेकिन मुन्ना फिर भी अंदर घुस गया और फिर उसे वहाँ एक बहुत बड़ा दानव मिला, जिसे देख मुन्ना डर गया और वहाँ से भागने लगा। लेकिन दानव ने मुन्ना को पकड़ लिया और उसे घायल कर। तो मुन्ना के पापा को बहुत गुस्सा आया और वे उस दानव से भिड़ने चले गए। अब आगे जो हुआ उसे देखने से पहले जो मेरी तरह अपनी माँ को सच्चे दिल से प्यार करते हैं, सिर्फ वही इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिखे। दोस्तों, पापा ने दानव को मार दिया और मुन्ना को बचा लिया।